तो अगर आपको सिलेंडर रिपेयर करना है तो जैसे ये वाला बोल्ट नहीं, ये गुल्ली नहीं निकल रही है, तो आप डायरेक्ट यहाँ पे लगे बोल्टों को एलन की 10 नंबर लगती है, यहाँ पे 10 नंबर एलन की लगती है। यहाँ से चारों बोल्ट खोल लेना है। उसके बाद ये हमने ढीला कर रखा है, खाली फंसा रखा है ताकि एलन की से वहाँ खोलूँ तो कोई दिक्कत ना आए, घूमे ना ये। तो ये ऊपर के चारों और ये नीचे के चारों खोलने हैं। उन्हें नीचे से ढीला कर लिया, उसके बाद ये भी ये जो है ये खोल लूँगा तो ये यहाँ से निकल जाएगा। इस पोजीशन में यहाँ पे लगा था, इसके सारे बोल्ट हमने खोल लिए, ये आप निकल आया। उसके बाद ये हमने अभी ढीला कर रखा था, यहाँ से एलंकी वाला बोल्ट ये खोल ले रहा हूँ। ये देखिए इस तरह से इस तरह के राडे निकल आएंगे। ये इसलिए हमने नहीं खोला, ये जंग लगाए खुल नहीं रहा था, तो हमने सोचा लगे लगे ही खोल दूँ। अकेले वीडियो भी बनाना पड़ रहा है, इसलिए थोड़ी सी दिक्कत हो रही है। कुल मिला के चारों रॉड निकल जाएंगे, इस तरफ को निकलेंगे। इधर से बोल्ट लगा रहता है, यहाँ एक चूड़ी वाला कैप लगा रहता है, इधर से भी कस जाता है और इधर से भी ये वाले बोल्ट कस जाते हैं यहाँ पे, तो दोनों पकड़ जाते हैं। चूड़ी का कैप। अगला जो मेन स्टेप आता है, हम धीरे धीरे चोट मार करके यहाँ से इसको अलग करेंगे। यहाँ से निकलता है ये, आहिस्ता आहिस्ता चोट मार के, ज़्यादा ज़ोर से नहीं मारना है इस पर। ये जो है चारों तरफ चोट मार मार के धीरे धीरे निकाल लेना। अंदर का पोजीशन देखो, ये है, ये हम लोग खींच ले। एक हाथ से वीडियो बना रहा हूँ इसलिए दिक्कत हो रही है। इसको खींच लो, पोजीशन पे है, आहिस्ता आहिस्ता खींच के ये निकाल लीजिए। अब ये जो भी है, अब यहाँ देख लीजिए रबड़ कटी है तो रबड़ लगाना पड़ेगा, नहीं तो पहली बार आप इसको ग्रीस ऑयल दे करके फिर से लगा देना। कभी कभी ये सूख जाता है एकदम, तब भी जो है खुलने में दिक्कत होती है। इसमें डस्ट वस्ट देखो किस तरह से, अभी यहाँ थी हमने हटाया भी है, यहाँ पे डस्ट थी। ये जो सूख जाता है इस पर ग्रीस ऑयल बढ़िया से लगा देना और फिर से लगा देना। ज़रूरी नहीं है कि सील कटी हो तभी जो है ये जाम चल रहा हो। सील कटने के बाद क्या होता है, एयर जो है रिटर्न मारने लग जाती है, तो रिटर्न यहाँ से भी मारती है और सोलेनॉइड वाल्व से भी मारती है। तो कभी इससे भी दिक्कत आती है गेट में, कभी सोलेनॉइड वाल्व से भी आती है। अब तो रिपेयरिंग करना मेरे हिसाब से जान गए होंगे आप लोग, बस ये सील देख लो, इसी के हिसाब से मंगा लेना। अगर सील कटी हो तब, सील कटी है कि नहीं कटी है इसके जानने के लिए ये जो रबड़ होती है इससे लोहे से हल्की सी एक में ऊपर ही रहेगी। बाकी एक बार तो आप ग्रीस ऑयल लगा के देख लेना, इस पर चल जाए तो अच्छी बात है। और ज़रूरी नहीं है गेट सील कटी हो तभी जो है ये जाम चल रहा हो। कई कारण हैं, सोलेनॉइड वाल्व से बराबर एयर ट्रांसफ़र नहीं होगा तब भी है, ये बेयरिंगें जाम होंगी तब भी है, और यहाँ से भी प्रॉब्लम हो सकती है। बहरहाल कभी कभी इनको 3-4 महीने में 6 महीने 4 महीने 6 महीने में इसको ऑयल वायल दे देना चाहिए, ग्रीस और ऑयल। ग्रीस क्या है, सूखी थोड़ी होती है, ऑयल रहता है थोड़ा, उसके साथ काफ़ी दिन चलना होता है, इसलिए ग्रीस ऑयल दोनों दे दिया करो। इससे इसको कोई भी नुकसान नहीं ग्रीस ऑयल देने से, पर लिमिट भर दे ना, ज़्यादा नहीं कि उतना फिसले बस। इसमें जो भी लगा हम कपड़े से इसको सफ़ा कर लेते हैं पूरा अच्छी तरह से। दोस्तों मैंने ऑयल और
ग्रीस मिला के इस पर लगा दिया है। सील चाहो बदलना चाहो तो बदल सकते हो, अगर नहीं है तो इतना तो कर ही लो। इसको भी सफ़ा करके इसमें ग्रीस ऑयल दे दिया और इसको भी, इसमें भी ग्रीस ऑयल दे दिया है। बहुत ज़्यादा मत देना, बस फिसले उतना देना। फिर से हम देखना, कोई रबड़ यहाँ लगी है, रबड़ यहाँ लगी है, एक पतली सी यहाँ पे लगी है। ये रबड़े कोई खोने ना पाए, नहीं तो लीक होने लगेगा। जैसे कसा था वैसे हम कस लेंगे। ये जो है इस रॉड को बराबर से सारे टाइट करके रख लीजिए। फाइनली मैंने पहले कस लिया, फिर ऊपर से कैप लगा, ये भी कस लिया। वी आर रेडी। दोस्तों मेरा गेट जितना एयर पे बिल्कुल नहीं खुलता था, अब उतनी ही एयर पे खुल जा रहा है।